पास एक टीवी सेट है और ये हमारा डीटीएच लगा हुआ है। इसमें हमारा क्या फ़ॉल्ट है कि इसमें हमारा आवाज़ किसी प्रकार से नहीं आ रहा। देखिए, हम इसमें वॉल्यूम को पूरा फुल कर देते हैं, फिर भी आवाज़ नहीं आ रहा। और ये हमारे रिसीवर में फ़ॉल्ट है। आप लोग मेरे चैनल पर आए, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करके इस प्रकार लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए। ये हमारी ऑडियो वाली पिन है जो कि हमारी रेड कलर से लगी है। इसको मैं टच करूँगा, हमिंग आ रहा है। इसका मतलब हमारा जो टीवी में हमारा ऑडियो सेक्शन है वो सही है। और हमारा जो फ़ॉल्ट है डीटीएच बॉक्स में है, तो इसी को हम आपको रिपेयर करके दिखाएंगे। ये हमारा बॉक्स रहा, तो आप देख सकते हैं, इसको ध्यान से देख लीजिए। तो मैं इसको यहाँ से ओपन कर लेता हूँ, ओपन करके दिखाता हूँ। तो देखिए फ्रेंड, मैंने अपने काउंटर के ऊपर रिसीवर को ले लिया हूँ। यहाँ पास ही मेरे टीवी सेट लगा हुआ, ठीक है। तो यहाँ से हमने रिसीवर को रिसीवर ले लिया। इसको मैं ओपन कर दूँगा। तो ये देखिए, इसका नट वगैरह पहले हमने ओपन कर लिया था, जिससे कि हमारा समय खपत ना हो सके। तो अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो आप लोग लाइक शेयर कमेंट कर सकते हैं। तो ये रहा हमारा कार्ड, जो कि हमारा कार्ड में ही प्रॉब्लम होता है। तो यहाँ पास हमारा, मैं आपको दिखाना चाहूँगा, जो हमारी इसमें ऑडियो वाइस लगी हुई है, इसका नंबर दिखा देंगे आपको। तो इसमें जो हमारी ऑडियो वाइस लगी हुई 4558 ऑडियो वाइस लगी रहती है, जो कि हमारी जो बुफर होता है, बुफर में जो हमारी बड़ी वाली 4558 आईसी लगी हुई रहती है, उसका एक छोटा वर्जन हमारी 4558 आईसी है। मान लीजिए आपके पास कोई भी बुफर आता है, उसमें हमारी छोटी एसएमडी आईसी लगी हुई 4558, अगर उस प्रकार से आईसी नहीं मिल पाती तो आप इस कार्ड के भी निकाल कर उसमें लगा सकते हैं। आपको प्रॉपर्ली काम करेगा, कोई भी दिक्कत नहीं बनेगा। तो इस जगह पर मैं आपको ये दिखाना चाहता हूँ कि हमारी जो ऑडियो ऐसी है, हमारी सिंपली ख़राब हो जाती है, जिसकी वजह से हमारा ऑडियो आउट नहीं कर पाता। इस जगह पर मैं इसको ऑडियो आउट इस ऑडियो आईसी को चेंज करके आपको इसको प्रॉब्लम को रिपेयर करके दिखाऊंगा। चलिए, आप बैंक को मोबाइल पकड़ा देता हूँ। तो बैंक को मोबाइल पकड़ा देने के बाद ये मेरे पास एक कार्ड, जो कि इस कार्ड में भी हमारी सेम आईसी लगी हुई है। ये आईसी को उठाकर मैं सिंपली इस जगह पर लगा दूंगा। आपको इस आईसी उतारने से पहले आपको क्या ध्यान देना होगा, जो कि हमारे इसमें एक छोटा सा मार्किंग चिन्ह बना हुआ है। तो मैं दिखा देता हूँ कि हमारा मार्किंग चिन्ह कहाँ बना हुआ है। तो हमारा मार्किंग चिन्ह ये छोटा सा बना हुआ है। तो ये चिन्ह इस साइड रहना चाहिए। अगर इस साइड से अपोजिट कर देंगे तो क्या होगा, हमारा आवाज़ नहीं आएगा, ठीक है। तो चलिए, मैं एसएमडी को रख लेता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। इस जगह पर हमने यहाँ पर पेस्ट अप्लाई कर दिया। पेस्ट अप्लाई करने के बाद यार, ये मेरी एसएमडी मशीन की हीटिंग मैं आपको दिखा देता हूँ क्लियर करके। 350 हीटिंग मैं इस पर सिलेक्ट कर लेता हूँ, और 1-2 पर आप अपने हिसाब से हवा को रख सकते हैं, जिससे हमारा एसएमडी कंपोनेंट ना उड़े, ठीक है। इस जगह पर हम यहाँ से इसी आईसी को रिमूव करके, मेरी बहन शूटिंग कर रही है, मैं आप इस आईसी को यहाँ से रिमूव करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर मैं इस आईसी को यहाँ से रिमूव कर रहा हूँ, मेरी बहन शूटिंग कर रही है, तो आप देख सकते हैं। और आपको ध्यान देना होगा कि कोई भी अदर कंपोनेंट ना उखड़ पाए। देखिए, इस आईसी को हमने यहाँ से सिंपली बाहर कर दिया जिस जगह। अब मैं क्या करूँगा, दूसरी आईसी निकाल लूँगा, इसलिए एसएमडी मशीन को ऑफ कर देता हूँ। यहाँ पर हमारी एसएमडी आईसी जो है निकल चुकी है। ये हमारी आईसी निकल चुकी है। इस जगह पर मैं एक दूसरी आईसी रिमूव करके फिर आपको दिखाता हूँ, ठीक। तो देखिए फ्रेंड, मैं इस आईसी को निकाल रहा हूँ। ये रही मेरी आईसी। इसी आईसी को मैं यहाँ से निकाल लेता हूँ, जो कि हमारे पुराने कार्ड से मैं आईसी और कुछ भी कंपोनेंट की जरूरत पड़ता है तो उसको मैं निकाल लेता हूँ। ये रही हमारी आईसी, जो है ये उड़ रही है, शायद आया ज़्यादा है। तो चलिए, मैं इस आईसी को निकाल लिया, एसएमडी को ऑफ कर दूंगा। एसएमडी को ऑफ करने के बाद मैं क्या करूंगा, जिस जगह पर हमको आईसी को सेट करना है उस जगह पर मैं आईसी को सिंपली फिक्स कर दूंगा। आप चाहें तो सोल्डरिंग आयरन के माध्यम से इसको सोल्डरिंग कर सकते हैं, निकाल भी सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं होगा। चलिए, मैं इसको यहाँ पर रख देता हूँ, फिर आपको पकड़ के हीट करके दिखाता हूँ। रुक जाने। तो इस जगह पर देखिए, मैं इस आईसी को यहाँ पर प्रॉपरली तरीके से फिक्स कर देता हूँ। ये हमारा फिक्स हो ही चुका है। चलिए मैं इसको साफ सुफ करके दिखाता हूँ आपको। तो इस जगह पर मैंने आईसी को यहाँ पर फिक्स कर दिया। आप यहाँ पर थोड़ा साफ सफाई भी कर सकते हैं, उससे कोई भी दिक्कत नहीं बनेगा। चलिए, ये हमारी आईसी एकदम परफेक्ट तरीके से लग चुकी है, जिस प्रकार से लगनी चाहिए। और यहाँ का एक कंपोनेंट मिसिंग, ये हट चुका था, तो उसी तरह हमने यहाँ पर आपके सामने फिक्स कर दिया है। चलिए, मैं आपके सामने जस्ट एकदम क्या करूँगा, इस रिसीवर को यहाँ पास क्या करूँगा, टीवी सेट के माध्यम से उसको चेक करने की कोशिश करेंगे। जो हमारे इसमें ऑडियो वीडियो लीड दिए हुए, तो मैं इसको ऑडियो के जो ऑडियो वाला ऑप्शन है, तो ऑडियो वाले ऑप्शन को ऑडियो वाले पर और वीडियो वाले को वीडियो वाले ऑप्शन पर लगा दूंगा। एंटीना वाले पॉइंट को एंटीना वाले पॉइंट को मैंने ले लिया है, और चलिए मैं इसको कसी के दिखा देता हूँ आपको। एंटीना वाले को लगा दिया है, और जिसका पावर केबल है तो इसका पावर केबल ले लेता हूँ। तो ये रहा इसका पावर केबल। चलिए मैं इसको यहाँ से डायरेक्टली लगा देता हूँ मेन लाइन से। मैं टीवी का, और ये रिसीवर हमारा ऑन हो ही चुका है।
टीवी को स्टैंड बाय रिलीज करना पड़ता है। ये हमारा टीवी का मेन पावर बंद था और इसके बाद हम इसको रिलीज करेंगे स्टैंड बाय से। स्टैंड बाय से रिलीज करेंगे उसका मुझे आज फल मिला है। उस साल जब तो 2023 आप में देख ही सकते हैं कि हमारा जो साउंड का मसला है, प्रॉब्लम एकदम सॉर्ट आउट हो चुका है। तो सिंपली हमारा ज़्यादातर फॉल्ट इसमें यही बनता है कि जब हमारी साउंड ऐसी ख़राब हो जाएगी, साउंड सिग्नल को आगे नहीं जाने देगी, जिसके कारण हमारा साउंड नहीं आएगा। ठीक है, तो हमने सिंपली 45 मिनट हमारा इसी को चेंज किया, उसके बाद हमारा फॉल्ट एकदम क्लियर हो चुका है। अभी हमने इसका डाउन किया आवाज़ को, तो देखिए यहाँ पर ये हमारी, तो ये जो सपना था। तो अगर मेरी वीडियो आपको थोड़ी सी पसंद आई तो मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर सकते हैं इस प्रकार लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए। अगर आप फेसबुक पेज पर मेरी वीडियो को देख रहे हैं तो आप लाइक शेयर कमेंट करें, अगर और फेसबुक पेज को फॉलो करके रख सकते हैं इस प्रकार लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो पर।